इसका क्या मतलब, क्यों लगा है ये रिकॉर्डिंग कर रहे हैं क्या? हाँ, पहले थोड़ा सा हम बूम बूम करते हैं। भाई साहब, बनारस की भीड़, ओ भाई इतनी भीड़। तो गाइस सही है, चलो चलते हम लोग। अभी चल रहे हैं, आपको थोड़ा फोटो ब्लॉगिंग फर्स्ट टाइम। अभी फ्यूल भी कम है और फ्यूल भी भरवाना। पता नहीं आवाज़ कैसी आ रही होगी आप लोग को, क्योंकि माइक नहीं लगा मेरे गोप्रो में। चलो देखते हैं, फ्यूल भी नहीं है अभी। मेरा हेलमेट भी अजीब था, तो हम लोग सबसे पहले साइड ही ले लेते। रॉन्ग नहीं गए, आगे पेट्रोल पंप है तो वहीं इसलिए इस साइड से मेरे भैया। गलती मेरी क्या, वो फ़ोन चला रहे थे, लड़ते लड़ते बचा। कैमरा लगवाएं क्या? हाँ, ब्लॉग हो रहा है। इसका क्या मतलब, क्यों लगा है ये रिकॉर्डिंग कर रहे हैं क्या? हाँ, कहाँ कहाँ ब्लॉगिंग। हाँ, यूट्यूब पे डालते हैं क्या? क्या कौन सा है चैनल? चैनल बनाए होंगे ना? हाँ हाँ जहाँ जहाँ घूमेंगे उसमें डालते हैं। हाँ हाँ। भैया कैमरा देख के अभी बेसिकली वो है ना, इन बातें गाइस। अभी हम लोग का जो गोप्रो है वो अभी स्टार्ट हुआ था, तो इसका स्क्रीन जो ऑफ होने में टाइम लगता है, तो वो भैया देखे रिकॉर्ड हो रहा है तो बोल रहे हैं, उनको पता था कि यूट्यूब पे वीडियो डलती है तो पूछे। भाई ये हम लोग का जालान रोड वरुणा पुल। अभी हम लोग को चलना है सैफुल के यहाँ। सैफुल के यहाँ चलना, वहाँ थोड़ा घूमते हैं आप लोग को। और आप लोग कमेंट करना कि मतलब कैसा कैसा व्लॉग चाहिए, बनारस से ही है तो ठीक है। अभी ये सामने टावर है, पता नहीं मोटो ब्लॉगिंग। मेरा जो हेलमेट है वो थोड़ा अजीब सा है, मतलब नीचे आ जाता है ये मुँह पे। यहाँ से ये जेसवी का रास्ता है और हम लोग सीधे नादेसर की तरफ चल रहे हैं। भाई हम ये कह रहे थे कि जो हम लोग, मेरा हेलमेट है वो ब्लॉगिंग करते समय मतलब नीचे हो जाता है, ऐसे ऐसे हो जाता है, तो थोड़ा टाइट ही है हम, तो उससे दिक्कत हो रही है। तो आप लोग तो थोड़ा हेलमेट का भी पूछना है हमको, कैसे मतलब सेट करके चलते हैं। बाकी क्वालिटी तो सही आ रही होगी क्योंकि गोप्रो है। और जो लोग ब्लॉग नहीं देखते हो, इसके नीचे है ब्लॉग भी देख सकते हो आप लोग। जो गोप्रो हम लेने गए थे उसका ब्लॉग आप लोग देख सकते हो। आवाज़ पता नहीं कैसी आ रही होगी क्योंकि हेलमेट में मेरे वो फिट नहीं है। ये हम लोग का होटल ताज है, तो चलते हैं। अभी आपको अभी इंटरेस्टिंग चीज़, अभी वो पुल आने वाला है। उस पुल में आपको अपने एग्जॉस्ट की साउंड सुनना, उसमें मतलब काफ़ी लाउड वो सुनाई देती है हम लोग को। अभी टनल आएगा, मतलब छोटा सा, उसमें आपको दिखाते हैं कैसे अपनी बाइक की साउंड। और गाइस आप लोग को कैसा ब्लॉग चाहिए, मतलब ब्लॉग का मेन ये बात है कि वो लोग कि क्या बनाए ये नहीं समझ में आता है। जैसे कैमरा है, सब है, लेकिन क्या वीडियो अपलोड करें। टॉपिक काफ़ी अच्छी टॉपिक आने वाली है। जैसे कि आप लोग को पता है कि अभी लॉकडाउन चल रहा है, अभी तो 23 तक था, मतलब सब कुछ बंद था, कॉलेज वॉलेज, लॉकडाउन नहीं था। तो हम लोग, अरे भैया
तो हम लोग अभी आपको काफ़ी अच्छा कंटेंट मिलेगा इस चैनल पे, ठीक है गाइस। तो आप लोग मेक श्योर सब्सक्राइब करके रखिएगा चैनल। और बनारस पे जितना मतलब सारा जगह हो गया, यही टनल की बात कर रहा था मैं, आगे बात करता हूँ। अभी आप लोग को पहले थोड़ा सा हम बूम बूम करते हैं। बूम बूम क्या, बस एक्सेलरेट करेंगे बाइक को। अरे यार बंद क्या, इसी टनल की बात कर रहा था भाई। सुनाई दे रहा होगा आप लोग को। अभी तो हम नहीं बजाए क्योंकि भाई इतने लोग रहते हैं ना तो थोड़ा अजीब लगता है, अब बजाना भी नहीं चाहिए, नॉइज़ पॉल्यूशन। बहुत भीड़ है यार आज। अरे भाई साहब, बनारस की भीड़ बहुत ज़्यादा है। ये देखो साहब, तो यार इतनी भीड़ है, पुलिस लोग खड़े हैं, क्या ही करे वो लोग भी, कुछ नहीं कर सकते। अरे भाई गलत आ गया, चच्चा को भी यहीं किया भाई अंकल। ये भीड़ आम है भाई आप लोग को, अगर बनारस से नहीं हो तो। बहुत भीड़ है, बहुत भीड़। तो भाई बंद हो जा रही है गाड़ी। चलो आगे से हम उसको टर्न लेना, सिगरा की तरफ चलना है। सिगरा से हम लोग बेसिकली चल रहे हैं टी टाइम। जो लोग बनारस को, आप लोग को पता होगा टी टाइम। इतनी भीड़, मेरा गोप्रो चार्ज भी नहीं है, बंद ना होगा। चलो जितना भी होगा गाइस आपको क्लिप से पूरा मिलेगा, अच्छे से अच्छा ट्राई करें। अरे भाई यहाँ से मिलना है, ये क्या हो गया। सिगरा की तरफ चलना है, सिगरा का रास्ता है। ओ भाई इतनी भीड़, इधर ओ भाई छूट गई। इसको तो पहले इधर से लोग को छोड़ना